काली खांसी, जिसे पर्टुसिस के नाम से भी जाना जाता है, एक गंभीर श्वसन रोग है जो आसानी से लोगों के बीच फैलता है। यह तेज खांसी का कारण बन सकता है, जिसके बाद व्यक्ति सांस लेने की कोशिश करता है तो हूपिंग ध्वनि हो सकती है। पर्टुसिस सभी उम्र के लोगों को प्रभावित कर सकता है, लेकिन 1 साल से कम उम्र के बच्चों को विशेष रूप से खतरा होता है। NIH न्यूज इन हेल्थ के ताजा मासिक न्यूज़लेटर में प्रकाशित जानकारी के मुताबिक एक समय में काली खांसी या पर्टुसिस बचपन की मृत्यु का एक प्रमुख कारण हुआ करता था, लेकिन 1940 के दशक में विकसित एक वैक्सीन के कारण दुनिया भर में काली खांसी मामलों में नाटकीय गिरावट आई। फिर भी यूनाइटेड स्टेट्स में पर्टुसिस का प्रकोप होता है, क्योंकि वर्तमान टीके की सुरक्षा धीरे धीरे कम हो सकती है। इसलिए यह जानना महत्वपूर्ण है कि पर्टुसिस के लक्षणों को कैसे पहचाना जाए और यह सुनिश्चित करें कि आप और आपके प्रियजनों को ठीक से टीका लगाया गया है। पर्टुसिस बैक्टीरिया के कारण होता है, जो फेफड़ों और वायुमार्ग को संक्रमित करता है। पर्टुसिस से संक्रमित होने पर खांसी बैक्टीरिया की वायुजनित बूंदों का निर्माण करती है, जो दूसरों को संक्रमित कर सकती है। यह बीमारी आमतौर पर हल्के लक्षणों से शुरू होती है, जैसे छींकना और हल्की खांसी। 1 या 2 सप्ताह बाद गंभीर खांसी का चरण शुरू होता है। यह चरण कई हफ्तों तक चल सकता है। वेंडरबिल्ट यूनिवर्सिटी में बाल रोग विशेषज्ञ और वैक्सीन शोधकर्ता डॉ. कैथरीन एम. एडवर्ड्स कहती हैं, पर्टुसिस को कभी-कभी 100 दिन की खांसी कहा जाता है। बीमारी लंबे समय तक चल सकती है। डॉक्टर कैथरीन एम. एडवर्ड्स आगे कहती हैं कि बच्चों में खांसी इतनी गंभीर हो सकती है कि वे खाने में असमर्थ हो जाते हैं। वे खांसी के कारण सांस लेना बंद कर सकते हैं और यह दिल और फेफड़ों पर तनाव पैदा कर सकता है। काली खांसी से उबरने का समय 1 सप्ताह या उससे अधिक हो सकता है, और यदि व्यक्ति को कोई अन्य श्वसन रोग हो जाता है, तो महीनों बाद भी गंभीर खांसी के दौर वापस आ सकते हैं। पर्टुसिस के खिलाफ टीकाकरण के लिए 2 महीने से कम उम्र के शिशु बहुत छोटे होते हैं, लेकिन अध्ययनों से पता चला है कि आप गर्भावस्था के दौरान टीका लगवाकर नवजात शिशुओं की रक्षा कर सकती हैं। टीका पर्टुसिस से लड़ने वाले एंटीबॉडी को बढ़ाता है। ये प्लेसेंटा के जरिए बच्चे में ट्रांसफर हो जाते हैं। एडवर्ड्स कहती हैं, वैक्सीन मां को काली खांसी होने से बचाती है और नवजात शिशु की भी सुरक्षा करती है। आज का काली खांसी का टीका संयोजन टीके के एक भाग के रूप में दिया जाता है। डिप्थीरिया, टिटनिस और पर्टुसिस के लिए बच्चों को दी जाने वाली दवा को DTaP कहा जाता है। बड़े बच्चों और वयस्कों के लिए बूस्टर शॉट को TDAP कहा जाता है। इसमें डिप्थीरिया और पर्टुसिस घटकों की कम खुराक होती है। 1997 से US में सभी काली खांसी के टीके अकोशिकीय टीके हैं। इसका मतलब है कि वे पर्टुसिस बैक्टीरिया के टुकड़ों से बने हैं। इस प्रकार के टीके के मूल टीके की तुलना में कम दुष्प्रभाव होते हैं, जो पूरे मारे गए बैक्टीरिया से बना होता है। लेकिन शोधकर्ताओं ने पाया है कि अकोशिकीय टीके की सुरक्षा मूल पूर्ण कोशिका टीके की तुलना में अधिक तेजी से क्षीण होती है। शोधकर्ता वर्तमान टीके को बेहतर बनाने के तरीकों पर शोध कर रहे हैं। लेकिन एडवर्ड्स कहती हैं, जब मौजूदा टीकों को अनुशंसित के रूप में दिया जाता है, तो उन्होंने पर्टुसिस रोग को स्पष्ट रूप से कम कर दिया है। पर्टुसिस, काली खांसी से बचाव के लिए टीके सबसे अच्छे उपाय हैं। CDC के टीके की सिफारिशें किसी व्यक्ति की उम्र पर आधारित होती हैं। शिशुओं और बच्चों को 2 महीने से 6 साल की उम्र के बीच DTaP वैक्सीन के 5 शॉट लेने चाहिए। बड़े बच्चों को 11 से 12 साल की उम्र के बीच TDAP बूस्टर का 1 शॉट मिलना चाहिए। गर्भवती लोगों को प्रत्येक गर्भावस्था के तीसरे तिमाही के दौरान TDAP प्राप्त करना चाहिए। यह नवजात शिशुओं को 2 महीने की उम्र से शुरू होने से पहले अपना स्वयं का टीकाकरण प्राप्त करने में सक्षम होने से बचाने में मदद करता है।
सभी वयस्क जिन्हें कभी टीडीएपी नहीं लगा है, उन्हें एक टीडीएपी लगवाना चाहिए। वयस्कों को हर 10 साल में डिप्थीरिया और टेटनस, टीडी या टीडीएपी का बूस्टर भी लगना चाहिए। आपको या आपके बच्चों को डीटैप या टीडैप टीका कब लगवाना चाहिए, इस बारे में यदि आपके कोई प्रश्न हैं, तो अपने स्वास्थ्य देखभाल प्रदाता से पूछें। नोट: यह खबर किसी भी परिस्थिति में चिकित्सकीय सलाह नहीं है। यह समाचारों में उपस्थित सूचनाओं के आधार पर जनहित में एक अव्यावसायिक जानकारी मात्र है। किसी भी चिकित्सा सलाह के लिए योग्य व क्वालिफाइड चिकित्सक से संपर्क करें। स्वयं डॉक्टर कतई न बनें।